ड्रग्स यूज्ड इन कफ। यूनिट 1 का ये सेकंड लेक्चर है और दूसरा चैप्टर है। पहला चैप्टर था ड्रग यूज्ड इन अस्थमा और दूसरा चैप्टर है ड्रग यूज्ड इन कफ। तो कफ क्या है? कफ या स्नीजिंग एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, बॉडी का एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। जब कोई फॉरेन पार्टिकल बॉडी के अंदर घुसने की कोशिश करता है तो बॉडी क्या करता है, उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो कैसे करेगा? वो कफिंग के थ्रू उसे बाहर निकालेगा। वो दोनों को, डस्ट पार्टिकल को भी निकालेगा, उसके साथ म्यूकस को भी निकाल देगा, जिससे कि थ्रोट क्लियर हो सके और सांस लेने में कोई दिक्कत ना आ सके। इसीलिए कफिंग आता है। तो कफ क्या है? एक बॉडी का प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, प्रोटेक्ट करता है बॉडी को, कोई फॉरेन पार्टिकल जैसे अंदर ना आ सके। इसलिए कफ एक प्रोटेक्शन की तरह काम करता है। कफ इज ए सिम्टम ऑफ मैनी कंडीशंस, और मैनी डिजीज कंडीशंस में कफ एक सिम्टम की तरह भी काम करता है। इट कैन बी एक्यूट और क्रोनिक। एक्यूट इफ कफ इज लास्ट लेस देन 3 वीक्स, अगर 3 हफ्ते तक कफ हो रहा है तो उसे 3 हफ्ते या 3 हफ्ते से पहले अगर कफ होके ठीक हो जाता है तो उसे एक्यूट कफिंग बोलेंगे। अगर 3 से ज़्यादा, 3 से 8 वीक तक या 2 महीने तक चलेगा तो उसे क्रोनिक कफिंग बोलेंगे। उसके बाद देखते हैं, कफ कैन बी कॉज्ड बाय इन्फेक्शन, जैसे कि कॉमन कोल्ड, फ्लू, ब्रोंकाइटिस, और क्रोनिक कंडीशंस लाइक अस्थमा, सीओपीडी, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज, उस कंडीशन में भी कफिंग आता है। और इरिटेंट अगर कोई घुस गया तब भी कफिंग आता है, जैसे कि डस्ट एलर्जेंस, और स्मोक करेंगे, स्मोक अगर नाक के अंदर घुसेगा तो कफिंग आएगा। कुछ भी इरिटेंट होगा तो कफिंग आएगा। अभी इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं। कफ जनरली 2 तरह के होते हैं, एक तो ड्राई कफ होता है, एक प्रोटेक्टिव कफ, प्रोडक्टिव कफ, और उसे जो हम बोलते हैं जो कि वेट कफ होता है। एक ड्राई और एक वेट, जो जिसमें वालगम वगैरह वो निकालते हैं, जो वो निकलता है, ज़्यादा म्यूकस सिक्रेशन होता है कफिंग के थ्रू, तो उसे प्रोडक्टिव कफ बोलते हैं। तो ड्राई कफ की ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? उसके लिए क्या देते हैं? एंटीटसिव ड्रग देते हैं। एंटीटसिव क्या होते हैं? जो वो ड्रग होते हैं, एंटीटसिव ड्रग वो ड्रग होते हैं जो कि कफ सेंटर को सप्रेस कर देते हैं। एंटीटसिव क्या करता है? कफ सेंटर को, ब्रेन में कफ सेंटर है तो उसको जाके वो सप्रेस कर देगा, एंटीटसिव वाला ड्रग। वो कितने तरह के होते हैं? वो ओपोइड और नॉन ओपोइड 2 क्लास के होते हैं। ओपोइड में आएगा कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, ये दोनों ड्रग आएंगे ओपोइड में। और नॉन ओपोइड में आएगा जैसे कि डेस्ट्रोमेथोर्फेन, नोस्कापिन ज़्यादा यूज होता है, नोस्कापिन और डेस्ट्रोमेथोर्फेन, ये दोनों नॉन ओपोइड में आएंगे। अगर क्रोनिक कफ होता है तो कोडीन को हम यूज करते हैं क्रोनिक कफ की कंडीशन में। क्या करता है? वो कफ सेंटर को सप्रेस कर देता है, जैसे कि कफिंग बंद हो जाता है। और क्या देते हैं? और देते हैं हम एंटी हिस्टामाइन्स देते हैं। हिस्टामाइन किस लिए देते हैं? एलर्जी कंडीशन में अगर कफिंग हो रहा है, थ्रू एलर्जिक कंडीशन के वजह से हो रहा है, तो उस केस में हम देते हैं एंटी हिस्टामाइन। एंटी हिस्टामाइन में डाइफेनहाइड्रामाइन, डाइमेनहाइड्रेनेट, वो सब फर्स्ट जनरेशन एंटी हिस्टामाइन होता है। और लोराटिडिन सेकेंड जनरेशन का ड्रग है, एंटी हिस्टामाइन है। लोराटिडिन, डेस्लोराटिडिन सेकेंड लाइन एंटी हिस्टामाइन है। और प्रोडक्टिव कफ को ट्रीटमेंट के लिए क्या देते हैं? एक्सपेक्टोरेंट देते हैं। एक्सपेक्टोरेंट वो ड्रग्स होते हैं जो कि विस्कोसिटी, म्यूकस की विस्कोसिटी को डिक्रीज कर देता है। और जैसे जैसे जिसकी वजह से क्या होता है? म्यूकस इजीली
रिमूव हो पाता है, बॉडी से रिमूव हो सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल एक्सपेक्टोरेंट में गुआमफेनिसिन। और ये एक्सपेक्टोरेंट भी दो तरह हो सकते हैं, एक है म्यूकोकाइनेटिक और म्यूकोलाइटिक। म्यूकोकाइनेटिक वो होते हैं जो कि म्यूकोस की सिक्रेशन को इंक्रीज करते हैं और एक्सक्रीशन को इंक्रीज करते हैं, बॉडी से बाहर निकालने में हेल्प करते हैं, म्यूकोकाइनेटिक। म्यूकोलाइटिक वो होते हैं जो लाइटिक मीन्स ब्रेक डाउन करते हैं, जो कि म्यूकोस को ब्रेक डाउन करते हैं, उनको बोलते हैं म्यूकोलाइटिक। म्यूकोकाइनेटिक में क्या क्या ड्रग आता है? सोडियम पोटेशियम सिट्रेट, एमोनियम क्लोराइड और गुआनफेनिसिन, वो सब म्यूकोकाइनेटिक में आएगा। और म्यूकोलाइटिक में कौन आता है? म्यूकोलाइटिक में आता है ब्रोमोहेक्सिन, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड। आप अगर कोई कभी दवाई लेने जाओगे तो वो एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड वहाँ पे देखे होंगे प्रेस्क्राइब करते हैं ज़्यादातर। एसिटाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन, ये सब एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करते हैं और म्यूकोलाइटिक की क्लास में आते हैं, जो कि म्यूकोस को ब्रेक डाउन करते हैं जिससे कि बॉडी से बाहर निकल सके इजीली। उसके अलावा और क्या दे सकते हैं? कफ में डिकॉन्जेस्टेंट दे सकते हैं। डिकॉन्जेस्टेंट जो कि कॉन्जेक्शन को, वो जो नोज में कॉन्जेक्शन हो गया होगा कफ की वजह से, उसको रिलीफ करेगा। इसके लिए क्या क्या ड्रग है? फिनालेफ्रिन एंड सूडोएपिड्रिन वो डिकंजेशन की तरह काम करता है। और क्या दे सकते हैं? ब्रोंकोडायलेटर दे सकते हैं। ब्रोंकोडायलेटर में आएगा साल्ब्यूटामोल, टॉर्बुटालिन। ड्यू टू कफ की वजह से क्या होता है? ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है, इसके लिए ब्रोंकोडायलेटर देंगे तो सांस लेने में ज़्यादा आसानी होगी। तो ब्रोंकोडायलेटर भी हम एडजुवेंट की तरह दे सकते हैं साल्ब्यूटामोल, टॉर्बुटालिन को कफ की कंडीशन में। इसके बाद हम देखते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट, इस ड्रग्स का साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह देखते हैं। तो इन ड्रग का साइड इफ़ेक्ट देखते हैं। एंटीटोसिव ड्रग का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होता है? डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन एंटीटोसिव में आता है। तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन नॉन ओपोइड है, तो नॉन ओपोइड क्लास के ड्रग का क्या क्या एडवर्स इफेक्ट है? ड्राउजीनेस, डिजीनेस एंड नाउसिया। नाउसिया वोमिटिंग तो सब में कॉमन होता है। तो ये सब उसका साइड इफ़ेक्ट और एडवर्स इफेक्ट है। कोडिन का क्या एडवर्स इफेक्ट है? क्योंकि ये एनाल्जेसिक है तो ये क्या करता है? डिपेंडेंसी कॉज करने की रिस्क वहाँ पे ज़्यादा होती है, हाई रिस्क ऑफ डिपेंडेंसी व्हेन वी यूज कोडिन। और ड्राउजीनेस इसका एक एडवर्स इफेक्ट है। और अगर हाई डोज में देंगे तो वो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी कॉज कर सकता है, अगर कोडिन को हाई डोज में देते हैं तो। इसीलिए इसको लो डोज में कफ के ट्रीटमेंट में यूज करते हैं। अगर क्रोनिक कफ है तब भी कोडिन को यूज करते हैं, कोडिन फॉस्फेट को यूज करते हैं। और एक्सपेक्टोरेंट में क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है? नाउसिया, वोमिटिंग, हेडेक, डिजीनेस। वैसे म्यूकोलाइटिक का भी सेम ही है, नाउसिया, वोमिटिंग, रास, ब्रोंकोस्पाज्म, ये सब एडवर्स इफेक्ट है इन ड्रग्स का। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को दबाइए।